में बड़ी कार्रवाई। चेन्नई की सीरसा फार्मा के मालिक जी रंगनाथन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। असल में इस कंपनी की बनाई हुई कफ सिरप को लेकर कई देशों और राज्यों में बच्चों की मौत की खबर सामने आई थी। जांच में पाया गया कि इन दवाओं में जहरीले केमिकल्स, डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा तय सीमा से कई ज्यादा थी। रंगनाथन पर आरोप है कि उन्होंने दवा मानक से छेड़छाड़ की और एक्सपोर्ट से पहले क्वालिटी टेस्ट भी गड़बड़ की। डब्ल्यूएचओ ने भी इस सिरप को लेकर चेतावनी जारी की थी। अब इन्वेस्टिगेशन टीम इन दवाओं के सप्लाई नेटवर्क्स की जांच पड़ताल कर रही है। इन गिरफ्तारियों से यह साफ है, दवाओं की लापरवाही अब बर्दाश्त नहीं होगी।